आम का पेड़ बारिश के कारण दबा हो जाता है और बिजली गिरने की वजह से आग लग जाती है। तोता पेड़ को बचाने की कोशिश करता है। वह भगवान से दुआ करता है कि बारिश रुक जाए और पेड़ सुरक्षित रहे। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लगाते हैं। तोता फलों को खाता है और पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगता है और बहुत सारे अंडे देता है। फिर एक दिन उसी गांव के खेत में तेज बारिश आती है और बिजली कड़क कर आम के पेड़ पर गिर जाती है। पेड़ टूटकर बिखर जाता है। घोंसले के साथ अंडे भी नीचे गिर जाते हैं। लेकिन अगले दिन उसी पेड़ से एक नया आम का पौधा उग आता है और फल लगाते हैं। लेकिन तोता फिर भी रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।